अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं इजहार खान। आप देख रहे हैं यूट्यूब। तो ये मैं वीडियो बना रहा हूं कि दोस्तों ने सवाल पूछे थे कि रोटरी में से आयल निकालना क्या ज़रूरी होता है और हमें कैसे पता चलेगा इसमें आयल कम है या पूरा है। तो इससे पहले कि वीडियो की तरफ जाएं, आपसे एक रिक्वेस्ट है, आप इस चैनल पे नए हैं तो इसको सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें। तो ठीक है दोस्तों, मैं ये 2-3 चीज़ें ज़रूरी बता देता हूँ। अगर मैंने उस वीडियो में भी क्लियर किया था कि अगर आप रोटरी यूज़ में लेते हैं तो फिर ज़रूरी होता है कि उसमें से आप आयल निकाल के चेक कर लें कि उसके लाजमी तौर पर वो माल यूज़ में आता है तो वो उलट पुलट पड़ा होता है, जिसकी वजह से आयल जो है कम हो जाता है, ड्रेन हो जाता है। उस वजह से आपको बताया कि उसमें से आप लाजमी तौर पर एक दफ़ा निकाल के चेक कर लें। वो भी आपको बता देते हैं कि कितना आयल इसमें डलेगा। दूसरा, मैंने आपको बताया था कि रोटरी में से कभी भी आयल सारा नहीं निकलता। उसकी 2-3 वजह होती है कि एक उसमें जो आउट लाइन होती है वो बॉडी के अंदर तक होती है, तकरीबन आधा इंच से लेके इंच 1.5 इंच तक मुख्तलिफ कंपनियों के मुख्तलिफ स्टैंडर्ड है, तो जिसकी वजह से आयल सारा कभी भी नहीं निकलता। तो आप उसमें से जितना आयल ड्रेन हो सके 20 से 25 मिनट के लिए उल्टा के रख दें। उसके बाद जो है ना, आप उसमें आप नया आयल या यूज़ में जो भी आप अच्छा समझते हैं उसको डाल दें। तो दूसरा, मैंने ये बताया था कि अगर आप रोटरी किसी और आउटडोर में से निकाल के तो आप उसको इस्तेमाल करना चाहते तो उसमें भी आप एक दफ़ा उसको लाजमी तौर पर चेक कर लें कि वो उसके आयल की कंडीशन क्या है, कि वो सही है या नहीं सही है, हीट अप तो नहीं हुआ आयल। तो उससे बेहतर है कि आप बाद में गैस भी ज़ाया करें, आपकी मेहनत ज़ाया हो तो कंप्लेन आए। उससे बेहतर है कि आप उसको आयल को एक दफ़ा निकाल के तो चेक कर लें। तो ये इसलिए ज़रूरी होता है। अगर आप नई रोटरी लगाते हैं तो उसमें लाजमी तौर पर आयल पहले से ऑलरेडी चार्ज होता है। तो मुख्तलिफ कंपनियों में ऊपर लिखा भी होता है, बाज़ के कंप्रेसरों के ऊपर लिखा होता है कि इतना आयल डलेगा। तो ठीक है दोस्तों, उम्मीद करता है कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। जिन दोस्तों ने पूछा उनको सवाल का जवाब मिल गया होगा। तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो इंशाल्लाह मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।